शहादा येथे अठरा जानेवारी दोन चोवीस रोजी सकाळी अकरा वाजता उर्दू पुस्तक मेळाव्याचे उद्घाटन कार्यक्रम मान्य डॉक्टर सय्यद रियाज अली यांच्या हस्ते करण्यात आले कार्यक्रमाचे अध्यक्षस्थानी माननीय प्राध्यापक डॉक्टर विश्वास पाटील साहेब होते या कार्यक्रमात प्रमुख अतिथी म्हणून होते संस्थेचे अध्यक्ष मात सय्यद लियाकत अली जयदी सर नंदुरबार शकील अंसारी रहीम भाई रियाज भैया अंसारी मौलाना एहसान रजानुरी कार्यक्रमात संस्थेचे सचिव मंजूर पठाण अब्दुल हसमानी डॉक्टर खालील शहा आणि पालक विद्यार्थी बहुसंख्येने उपस्थित होते या पुस्तक मेळाव्यात मालेगाव येथील पुस्तक विक्रेत्यांनी एकूण बारा दुकाने लावले ला आहे कार्यक्रमाचे सर्व नियोजन प्राचार्य सय्यद इक्तेफर अली यांनी केले सूत्रसंचालन अब्दुल रऊफ सर आणि इरफान सर यांनी केले कार्यक्रम यशस्वीसाठी सय्यद शोएब वकार सरलिपिक नसीर मन्सुरी सुफियान पठाण आणि सर्व शिक्षक शिक्षकेतर कर्मचाऱ्यांनी परिश्रम घेतले शहादा का उर्दू किताब मेला सर सैयद अहमद खान एजुकेशन और अंजुमन मोहबान उर्दू कुतुब मालेगाँव के इश्राक से मुनदद हुआ है यहाँ पर बारह किताबों के स्टॉल लगे हुए हैं हम लोग मालेगाँव से आए हैं और यहाँ पर हर किस्म की दीनी अदबी और बच्चों की बच्चों के अदब पर किताबें मौजूद हैं ये उर्दू के फोक के लिए है ये बिजनेस नहीं है ये धंधा नहीं है बल्कि जिस तरह गजा होती है इंसान को जिंदा रहने के लिए खाना ज़रूरी है इसीलिए किताबें जो है ये रूहानी गज़ा है तो इसलिए ये जरूरी है कि हम मुता करें किताबों का और, और किताबों से जुड़े और उर्दू किताबों के लिए ही हम ये किताब मेला मनद करते हैं अंजुमन में इकबान उर्दू कुतुब इससे पहले भी हम लोग धूलिया और उससे पहले जलगाँव में ये किताब मेला मनद कर चुके हैं ये शहदा का पहला उर्दू किताब मेला है और इसमें हम लोग सैयद अहमद खान के इश्तरा से आए हुए हैं। किताब आदमी का सबसे बेहतरीन ऐसा दोस्त बाकी दोस्त धीरे धीरे टल जाएंगे दूर होंगे लेकिन किताब कभी नहीं इतना ईमानदार और इतना ज्ञान से भरा हुआ इल्म से भरा हुआ कि आप जब भी पूछेंगे तब तैयार हो जाए ये नहीं कहेगा कि मैं थक गया हूँ अब तो रात देर हो गई है या सुबह चार बजे आप मुझे जगा रहे हैं और आने वाली पीढ़ी को तो किताब के अलावा कोई दूसरा रास्ता नहीं है मुझे तो हर बार लगा जैसे मैंने कहा कि जानवरों के मेले के बड़े इश्तहार होते हैं लेकिन ये पुस्तकों किताबों का मेला है जहाँ आदमी को जानवर होने से बचाने की सारी व्यवस्था है तो जो आदमी आज बदल रहा है उसको संभालने के लिए केवल और केवल किताब ही एक आधार है आने वाली पीढ़ी के लिए तो जाहिर है कि उनके हाथ से मोबाइल छीनना और किताब देना लेकिन इसके लिए वे जितने जिम्मेदार नहीं है उतने हम लोग जिम्मेदार है उनके वालिद वालिदाना क्योंकि तो हम ही मोबाइल लेकर उनसे बात कर रहे हैं बच्चों को खिलौने की तरह मोबाइल दिया है और ये बड़े फख्स कहते हैं कि हमारा बच्चा ये मोबाइल खेलता है कि आपको पता भी नहीं चलता आज इस उम्र में भी मैं मोबाइल का ठीक से उपयोग नहीं कर पाता सुनने के लिए और संदेश देने के लिए लेकिन उसको संस्कृत भाषा में कहा जाता है कर्ण पिशाच यानी कानों से लगा हुआ भूत तो ये मोबाइल कानों से लगा हुआ पिशाच है भूत है इससे बचना चाहिए और बड़ी उम्मीद है मुझे नई पीढ़ी से आने वाली पीढ़ी से जैसे कि मैंने कहा भी कि मैं आने वाले कल के हिंदुस्तान से बात कर रहा हूं कैसा होगा हिंदुस्तान ये लोग तय करेंगे और उसके लिए उनको बहुत पढ़ना चाहिए जो दरारे आई है जो दुराव आया है उसको मिटाने का भी यही उपाय है जैसे मैंने कहा कि वहाँ बनारस में बैठकर कभी हमने ललकारा सभी को ललकारा केवल हिंदू को ही ललकारा ऐसा नहीं मुसलमानों को ललकारा और उन लोगों को ललकारा जो झूठे रास्ते पर चल रहे थे आज भी कबीर की किताब हम लोगों को एक नया राह नई राह दिखाती है सलाउद्दीन लो हर फास्ट 24 न्यूज़ न्यूज़ शहदानंदुर्बार